नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग आज बात करेंगे LDC 2026 जो अभी रिसेंटली उसके एग्जाम हुए हैं। अभी सबसे बड़ी बात चल रही है कि टाइपिंग के लिए किस किस को कॉल आएगा, उसमें कैसे टाइपिंग करवाएंगे, कितना टाइम देगा, कितना कुछ रहेगा, ये सब कुछ आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। कौन सी पोस्ट है, कितनी पोस्टें हैं, कौन सी कहाँ पे है, क्या नहीं है, वो सब हम लोग इसमें बात करेंगे। आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। और अगर आप मेरे YouTube चैनल पे नए हो तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो चलिए दोस्तों, हम लोग बात करते हैं कि इसमें 6 विभाग है। 6 विभागों में अलग अलग प्रकार से भर्तियां पोस्टें रखी गई है, जिसमें अपने राजस्थान लोक सेवा आयोग इसके अंदर 6 ही पोस्ट है और अनुसूचित क्षेत्र में नहीं है, नॉन टीएसपी में नहीं दी गई है। ये वहीं पे हम लोग बात करें प्रशासनिक सुधार विभाग, राज्य एवं अधिनियम विभाग कार्यालय, ये दोस्तों सबसे बड़ा है। राजस्थान अधिनियम एवं मंत्रालय के सेवा नियम 1999 एवं समय समय पर यथा संशोधित, ये कनिष्ठ एक, ये सबसे बड़ी भर्ती है। 8,827 पद है और 979 है, तो 9,806 पोस्ट इसमें लगभग खाली है, जो सबसे बड़ी भर्ती है। कृषि विभाग निर्देशालय में उपज मंडी, तो ये आप देख सकते 551 है और 19,600 भर्ती है। राजस्थान राज्य कृषि वाणिज्य बोर्ड, इसमें भी है 98 भर्ती है। और राजस्थान प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, इसमें 46 और 450 है। और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान में वो 84 भर्ती निकाली है। दोस्तों, वही हम लोग बात करें कि दोस्तों इसमें फर्स्ट पेपर में क्या आया था, सेकेंड पेपर में क्या आया था और उसके क्या क्या नंबर बनेंगे जिसको कॉल लेटर टाइपिंग के लिए कॉल आएगा। तो दोस्तों, हम लोग बात करें तो थोड़ा सा रुकिए, मैं आपको बता ही देता हूं। फर्स्ट पेपर में क्या क्या रहा, सेकेंड पेपर में क्या रहा, वो सब कुछ आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। वही फर्स्ट पेपर में आपका जीके रहा था, सामान्य ज्ञान रहा था, राजस्थान का जनरल नॉलेज रहा था। ये देखिए, ये आ गया परीक्षा की स्कीम है पाठ्यक्रम। अपना फर्स्ट जो पेपर हुआ था सुबह, उसमें हमारा सामान्य ज्ञान था, 3 घंटे का पेपर था, 100 अंकों का सामान्य ज्ञान था। उसके बाद में हम लोग आगे चले तो राजस्थान का इतिहास एवं संस्कृति थी, राजस्थान का औद्योगिक विकास था, ये पांच टॉपिक इसमें थे। दैनिक विज्ञान था, ठीक है दोस्तों, उसमें गणित भी था और ये 100 नंबरों का पेपर था। तो दोस्तों, सुबह वाला जो पेपर है ये थोड़ा हार्ड बताया जा रहा है कि इसमें 100 में से 100 कोई बंदा लेके शायद तक नहीं आ रहा है, पर मैं इसका हम लोग मान के चले अंक 100 में से कि भाई 60-70% के नंबर बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, 50-60 के आसपास नंबर बनते दिखाई दे रहे हैं। और सेकेंड पेपर है वही 100 अंक का था, उसमें सामान्य हिंदी थी और जनरल इंग्लिश थी। नॉर्मल जो इंग्लिश होती है ये 2 ही थी, और ये भी 100 नंबरों का पेपर था। इसमें से दोस्तों हम लोग जो टाइपिंग के लिए जिसका कॉल आ सकता है वो 120 नंबर प्लस के जो विद्यार्थी है उनका लगभग आपका टाइपिंग के लिए कॉल आ सकता है। तो इसके लिए आप तैयार रहिएगा। टाइपिंग में क्या क्या आएगा वो हम लोग इस वीडियो में बता देंगे, लास्ट में बने रहेगा। ये रहा अपना, हम लोग कोई बनावटी बात नहीं कर रहे हैं दोस्तों, जो बोर्ड द्वारा बताया गया है उसी में बात कर रहे हैं। सॉरी दोस्तों, इसमें वो थोड़ा ढूंढना पड़ेगा, इसलिए मैं आपको डायरेक्टली बता रहा हूँ, क्योंकि इसमें आप ये वीडियो पॉज करके देखेंगे ना तो इसमें सारी डिटेल आपको दी जाएगी। देखिए दोस्तों,
इंग्लिश आपका इंग्लिश से जो शब्द है वो आपका 500 शब्द आएंगे और 10 मिनट का आपको टाइम मिलेगा। ठीक है दोस्तों, वही आपका हिंदी शब्द में आपकी टाइपिंग होगी, तो वो भी आपको 10 मिनट में 400 शब्द का टाइमिंग दिया जाएगा। वहां पे आपकी टाइपिंग स्पीड टेस्ट चेक की जाएगी, तो वहां पे आप अपनी अच्छी तैयारी करके जाइएगा अगर आपका टाइपिंग के लिए लेटर आता है तो। ये वीडियो आपको कैसा लगा है एक बार आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर से मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए आप टाइपिंग के लिए बेस्ट से बेस्ट तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों।